हाय फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, नमस्कार। आज हूँ मंगलवार संध्या। आज संध्या समय देश दुनियार अनेक बड़ खबर गुड़िक आसी। बड़ खबर रही 50 वर्ष वृद्ध 10 वर्षर नाबालिका को कला दुष्कर्म। यह सहित चतुर्थी राति में कन्या सुना गहना धरी फेरार 35 दिन लगिला पुणी थे यही देश में लॉकडाउन एवं यूट्यूब सेवा 40 मिनिट पर्यंत बंद। जानतु केते क्षति सहला कंपनी। अनेक छोट बड़ गुरुत्वपूर्ण खबर रही राज्य देश दुनियार। तेणु आपण भिडियो संपूर्ण देखिले आज संध्यार समस्त खबर गुड़िक जापर। डेली डेली यही नुआ नुआ अपडेट पाइबा आम चैनल को सब्सक्राइब करनी पाखे बेल आइकन प्रेस कर दिंतु जहाँफल आमर जब भी नुआ नुआ भिडियो आसो आप सर्वप्रथमे देखिपारे। नंबर 1, लॉकडाउन सटडाउन बेले बालेश्वर दुर्घटना आगरे। राज्य में दिनकू दिन वृद्धि पाँच सड़क दुर्घटना 8टी जिला आगरे रही। जिला मानक भितर रही बालेश्वर। चलित वर्ष बालेश्वर जिले में लॉकडाउन और सटडाउन सत्वे मोट 164 दुर्घटना घटी। केवल सेप्टेम्बर मासरे जाइए 20 जनकर जीवन। बेपुरिया गाड़ी चलना और सड़क दुर्घटना को रोकने जिला प्रशासन को तागिद कर मुख्य शासन सचिव। तेबे यही सब जिलार जिलापाल मानक सड़क सुरक्षा आईन को कड़ाकड़ी भाव में पालन करने सरकार निर्देश देवा पर जिला प्रशासन चेता बसैछि। नुआ सड़क सुरक्षा आईन को कड़ाकड़ी पालन करने तागिद कर जिलापाल। ये कही रखुचु जातीय राजपथ में सर्वाधिक दुर्घटना घटुची। 35टी ब्लैक स्पॉट बा दुर्घटना प्रवण अंचल चिन्हट सत्वे सोर थाना अंचल में सर्वाधिक दुर्घटना घटी लोकों जीवन जाइथिबा सूचना रही। यार भितर बाइक संख्या अधिक रही। द्रुत गति में गाड़ी चलाइबा जोगु दुर्घटना घटुथिबा बेले बिना हेलमेट रे गाड़ी चालना जोगु मृत्यु संख्या बढ़ुची। तेणु सुप्रीमकोर्ट को निर्देश कड़ाकड़ी पालन करने तत्पर देखाई प्रशासन। नंबर 2, 10 वर्षर नाबालिका को दुष्कर्म कला 50 वर्ष वयस्क वृद्ध। अभियोग पर थाना अटक वृद्ध। अनुगुल रेंगाली अंचल में लज्जाजनक घटना पुणी थे आसला। 10 वर्षर नाबालिका को दुष्कर्म अभियोग पर 50 वर्ष वयस्क वृद्ध को अटक रखी रेंगाली थाना पुलिस। घटनार तदंत जारी रही पुलिस कही। सूचनायोग्य अनुगुल जिला कणिया ब्लॉक रेंगाली अंचल में गत 14 तारिख में नाबालिका को दुष्कर्म होता नहीं अभियोग होती। जड़े 50 वर्ष वयस्क वृद्धा दुष्कर्म करथिबा नहीं अभियोग होती। नाबालिका जनक निज घर सामने खेलुवा समय पड़ोशी वृद्धा घर सम्मुख में प्रलोभन देखाई नहीं जाइथिले। यापर एकुटिया पाई नाबालिका को दुष्कर्म करथिबा अभियोग होइछे। घटना पर झीटी सब सतकथा घरे कहबा पर स्थानीय लोके संपृक्त वृद्ध को एक खुंटरे बांधी माड़ मारिथिले। रेंगाली पुलिस अभियोग पाइबा पर वृद्ध को उद्धार कर नहीं थाना अटक रखिछे। एबे घटनार तदंत चलिथिबा पुलिस अधिकारी कहिसेंती। नंबर 2, पश्चिम ओडिशार सर्वाधिक 3 लाख दिव्यांग। आदिवासी अध्युषित जिला सुंदरगढ़ जिले में 49,497 जन दिव्यांग अच्छा। राज्य में सर्वाधिक दिव्यांग थिबा जिला तथा सुंदरगढ़ जिला 9म स्थान में रही। सुंदरगढ़ जिला उपरको गंजाम, कटक, बलांगीर, बालेश्वर, मयूरभंज, खोर्धा, बलांगीर, जाजपुर और पुरी जिला रही। 2021 जनसंख्या अनुसार राज्य में मोट दिव्यांग संख्या होउचे 12,44,402। एमध्य 25% होउचंदी पश्चिम ओडिशा रे। पश्चिम ओडिशा रे 10टी जिला यथा बलांगीर, देवगढ़, सुंदरगढ़, बौद्ध, बरगढ़, झारसुगुड़ा, कलाहांडी, नुआपड़ा, संबलपुर और सोनपुर जिले में मोट दिव्यांग संख्या होउचे 3,09,601 जन। अर्थात राज्य में मोट दिव्यांग संख्या 24.78% होउचंदी एही 10टी जिल्लारू। सुंदरगढ़ जिले में 49,497 जन दिव्यांग थिबा बेले बलांगीर जिले में 57,228। नंबर 3, साइबर अपराधी को धरिया पाठ पढ़ुंट पुलिस अधिकारी। दिनकू दिन बढ़ी चली साइबर अपराध पुलिस मुंडबिंधार कारण होइछे। साइबर अपराधी ठकिवाई भिन्न भिन्न तरीका अपनाउथिबारु सेमानकु धरिबा पुलिस पई बड़ चैलेंज होइछे। साइबर अपराध को रोकिबा सेमानक कला कौशल को धरिया आज 4टी पुलिस जिलार वरिष्ठ अधिकारी को नहीं साइबर तदंत संपर्कित स्वतंत्र प्रशिक्षण शिविर बासंती कॉलोनी स्थित SKDB पॉलिटेक्निक सम्मेलन कक्ष में आरंभ होइछे। प्रशिक्षण शिविर आसंता 18 तारिख पर्यंत चलिबो। वरिष्ठ पुलिस अधिकारी मानक पाठ पढ़ाइले साइबर एक्सपर्ट। हैदराबाद स्थित सरदार वल्लभ भाई पटेल पुलिस एकाडेमी 2 जन साइबर एक्सपर्ट प्रशिक्षण देउचंती। साइबर ठकों को धरिया तदंत केमिति हेबा दरकार, केउ केउ दिगपति गुरुत्व देवा आवश्यकता रही आज से विषय में पाठ पढ़ुचंती पुलिस अधिकारी। केवल तदंत नुहे अत्याधुनिक टेक्निक माध्यम पद्धति संक्रांत में आलोचना करिसेंती विशेषज्ञ माने।
नंबर 4 मालकानगिरी जिल्लाରୁ ନିପାତ ହେବେ ମାଓବାଦୀ। ମାଲକାନଗିରି ଜିଲ୍ଲା ସ୍ୱାଭିମାନ ଅଞ୍ଚଳର ବିକାଶ କାମ ଦ୍ରୁତ ଗତିରେ ଆଗେଇ ଚାଲିଛି। ନକ୍ସଲଙ୍କ କାର୍ଯ୍ୟକଳାପକୁ ଆଉ ବରଦାସ୍ତ କରାଯିବ ନାହିଁ। ସ୍ୱାଭିମାନ ଅଞ୍ଚଳରେ ନକ୍ସଲ କାର୍ଯ୍ୟକଳାପର ସମାପ୍ତି ଘଟିବ ବୋଲି କହିଛନ୍ତି ପୁଲିସ ଡିଜି ଅଭୟ। ଏନକାଉଣ୍ଟର ପରେ ସ୍ୱାଭିମାନ ଅଞ୍ଚଳର 2 ନକ୍ସଲ ଓ କନ୍ଧମାଳ ଅଞ୍ଚଳର ଜଣେ ନକ୍ସଲ ନିହତ ହେବା ପରେ ପୁଲିସ ଡିଜି 2 ଦିନିଆ ସମୀକ୍ଷା ସାରି କାଲି ଅପରାହ୍ନରେ ଭୁବନେଶ୍ୱରରେ ପହଞ୍ଚିଛନ୍ତି। ଭୁବନେଶ୍ୱର ବିମାନ ବନ୍ଦରରେ ଗଣମାଧ୍ୟମକୁ ସେ ସୂଚନା ଦେଇ କହିଛନ୍ତି ସ୍ୱାଭିମାନ ଅଞ୍ଚଳର ବିକାଶ ସହିତ ସାଲିସ କରାଯିବ ନାହିଁ। ସେଠାରେ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଭାବରେ ସୁରକ୍ଷାକର୍ମୀ ନିୟୋଜିତ ହେବା ସହିତ ନକ୍ସଲମାନଙ୍କୁ ଜବାବ ଦେବା ପାଇଁ ଏସ୍ଓପି କ୍ୟାମ୍ପ ତିଆରି ହୋଇଛି। ଆତ୍ମସମର୍ପଣ କରିବା ପାଇଁ ପୁଣି ସେ ନକ୍ସଲମାନଙ୍କୁ ଆହ୍ୱାନ ଦେଇଥିବା କଥା ମଧ୍ୟ କହିଛନ୍ତି। नंबर 5 बाहाघर सरिला किंतु चतुर्थी पर कन्या सुना गहना धरी फेरार। थानार द्वारस्थ हेले बर। बाहाघर पर कन्या फेरार सांगरे नहींगले सुना गहना और अलंकार। एपरी घटना नरसिंहपुर ब्लॉक रे एवं चर्चार केन्द्रबिंदु पलटिছে। एठारे जड़े नवविवाहित चतुर्थी परदिन फेरार हो जाइथिबा अभियोग होइছে। अभियोग अनुसार कानपुर थाना अंतर्गत एक ग्रामर युवती सहित नरसिंहपुर थाना अंतर्गत एक ग्रामर युवक बह करते। वैदिक रीतिनीति 9 तारिख में बह अनुष्ठित होता किंतु 13 तारिख दिन राति में संपृक्त नवबंधु पिंधि सुना गहना अलंकार सहित केउआड़े निखोज हो जाती। एने नरसिंहपुर थाना बरपक्ष पक्षर अभियोग कर थाना अधिकारी विमल कुमार बारिकों परिवार तरफ से अभियोग आसीथिबा कहिसंती। तेबे एही घटनार तदंत पर सत्यासत्य जना पड़ियो बोली पुलिस अधिकारी कहिसंती। नंबर 6 शीतुआ पागरे वर्षा। राज्य में 18 रु बढ़ शीत। आसंता काली किछि जिले में स्वल्प वर्षा संभावना। राज्य में एवं शीत कमिचे। प्राय समस्त जिले में सर्वनिम्न तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री बढ़ी। अन्यपटे राज्यर विभिन्न स्थान में एवं मध्यम धरणर कुहुड़ी देखा मिलूँ। आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर सूचना अनुसार आसंता 2 ରୁ 3 दिन पर्यंत राज्य में तापमात्रा विशेष परिवर्तन हेब नाही। 16 तारिख आड़क उपात उत्तर और पश्चिम जिलागुड़िक स्वल्प वर्षा हो 18 तारिख आड़क राज्य में पुणे सर्वनिम्न तापमात्रा खसिब। 19 तारिख सुधा रातिर तापमात्रा 4 डिग्री पर्यंत खसिब। राज्य में शीत आरंभ हो बोली पाणीपाग विशेषज्ञ माने कहिसंती। तेबे राज्य में सर्वनिम्न तापमात्रा फुलबाणी जिले में 12 डिग्री रेकर्ड करा जायछि। आसंता 2 दिन पर्यंत राज्य में पाग सुखिला रहिबो। नंबर 7 नेदरलैंड रे आउरी 35 दिन लॉकडाउन घोषणा। सारा विश्व में कोरोना महामारी प्रकोप जारी रही। खासकर किसी देश में कोविड संक्रमण स्थिति अत्यंत चिंताजनक रही। खासकर अमेरिका इटाली जर्मनी फ्रांस स्थिति एवं संगीन रही बेले तेबे एही तालिकार एवं नेदरलैंड जोड़ी होइछे। नेदरलैंड रे गत किछि दिन हेब कोरोना आक्रांतक संख्या बढ़ुथिबा देखिबा मिलिछि। जहाकु नै नेदरलैंड प्रधानमंत्री आगामी 5 सप्ताह पर्यंत देश को लॉकडाउन घोषणा करिसेंती। देश में यह द्वितीय लॉकडाउन यही समय रे दुकान बजार स्कूल कॉलेज दुकान बजार आदि बंद रहिबो। जहाँकि आगामी दिन में कोरोना वायरस विरोध लड़ाई रे सहायक हेबो बोली प्रधानमंत्री घोषणा करिसेंती। नंबर 8 देशर प्रमुख शिक्षानुष्ठान मद्रास आईटीआई रे कोरोना संक्रमणर भय। समस्त विभाग लैबोरेटरी या सहित लाइब्रेरी को बंद कले कर्तृपक्ष। देशर प्रमुख शिक्षानुष्ठान मद्रास आईटीआई रे एबे कोरोना संक्रमणर भय घारिछि। 700 छात्र छात्री कोरोना परीक्षा पर 70 जनकर रिपोर्ट पॉजिटिव आसीथिबा सूचना मिलिछि। किछि संक्रमित चिन्हट हेबा पर कोविड टेस्ट को व्यापक करा जायछि। जेतिके स्वाब नमूना परीक्षा पई पठा जायतिला सेति मध्यरु 10% कोरोना आक्रांत चिन्हट होइथिबा जणा पड़े। यापर शिक्षानुष्ठान समस्त विभाग लैबोरेटरी या सहित लाइब्रेरी को बंद करा जायछे। अध्यापक कर्मचारी मानक घरे रही काम करने परामर्श दि जाए। संक्रमित होइतिबा छात्र छात्री स्वास्थ्य अवस्था एवं भल रही से संगरोध रखा जाए। तमिलनाडु और चेन्नई रे कोरोना आक्रांत संख्या कमुथिया बेले मद्रास आईटीआई रे एते संख्यक कोरोना आक्रांत चिन्हट हेबा एवं चिंतार कारण होइछे। नंबर 9 40 मिनिट अकामी है गूगल कंपनी है बड़ क्षति। देशव्यापी गूगल सेवा सोमवार दिन संध्यार 40 मिनिट पर अचल हो जाता। भारतीय समय अनुसार यह संध्या 5टा 26 आरंभ होता एवं संध्या 6टा 6 जाए स्वाभाविक होता। यह समय गूगल 19टी सेवा ठप हो जाता। तथ्य अनुसार यूट्यूब रे 60 सेकेंड रे 500 घंटार डाटा अपलोड होता है। अर्थात 40 मिनिट यही सुविधार यूट्यूब रे 20,000 घंटार डाटा अपलोड हो पारि नथिला। ए सकाशे यूट्यूब को प्राय 9.41 कोटी टंकार क्षति सहया पड़े। यूट्यूब गोटे मिनिट रे $32,000 अर्थात 23.53 लाख टंका आय करिथाए। अन्यपटे 40 मिनिट समय मध्य प्राय 50 लाख कोटी यूजर ईमेल पठाई पारि नथिले।